ગુજરાતભરના તાજા અને સચોટ સમાચાર મેળવવા માટે અમારી રાષ્ટ્રીય સમાચાર ચેનલને સબ્સ્ક્રાઇબ કરો અને બે આઇકન પર ક્લિક કરો શ્રી રામ જાનકી પરિવાર દ્વારા વિશાળ ભજન સંધ્યાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું આ કાર્યક્રમમાં પૂજ્ય અનુપજી મહારાજ ખાસ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા અને ભક્તોને આશીર્વાદ પણ પાઠવ્યા હતા આ ઉપરાંત અમદાવાદથી આવેલ નંદકિશોરજી શાસ્ત્રીએ સવારે સુંદરકાંડનું પાઠ વાંચન કરી ભક્તોના મન મોહી લીધા હતા મહેંદીપુર બાલાજીનું ભજન સંધ્યામાં દિલ્હીથી શીતલ પાંડે અયોધ્યાથી પંકજ નિગમ તથા સુરતથી ગાયક મુકેશ દધીચે પણ શ્રોતાજનોને પોતાના સ્વર વડે ડોલાવ્યા હતા તેમજ છપ્પન ભોગ મહાપ્રસાદ ભંડારાનું આયોજન પણ આયોજકો દ્વારા ખૂબ સરસ રીતે કરવામાં આવ્યું હતું આ કાર્યક્રમનો વિવિધ સમાજના લોકો ઉપસ્થિત રહી લાભ લીધો હતો અનુપજી મહારાજે લોકોની સમસ્યાઓ સાંભળી તેમની સમસ્યાઓ દૂર થાય તે માટેની પ્રાર્થના કરી હતી जय श्री बालाजी की परमपुज श्री छोटे महाराज जी की जय बालाजी सरकार की जय आज हमारा राम जानकी परिवार ट्रस्ट सूरत का ये तेरवा प्रोग्राम हो रहा है इसमें हमारे गुरु महाराज अनूप जी शर्मा आए हुए हैं और उनके सानिध्य में पूज्य छोटे महाराज जी के सानिध्य में ये सारा कार्यक्रम हो रहा है लोगों की इसमें काफ़ी लोग जुड़ रहे हैं तो जो भी हमारी जो ये निशुल्क सेवा है इसका कोई भी तरह का कोई चार्ज नहीं है और इसके अंदर में उसारा होता है उसमें भी कोई चार्ज नहीं है और ना कोई ऐसा कोई खर्चा बताया जाता है कि सौ रुपया उसारा का लगता है और वो भी जा कर के बाद में दरबार में चढ़ाना होता है और बाकी कोई पूजा पाठ का या कोई भी फीस का या कोई भी इस तरह का हमारे यहाँ चक्कर नहीं है तेरह से आप ये प्रोग आपके जुड़ते जा रहे हैं बहुत लोग जुड़ रहे हैं जिनको भी फायदा हो रहा है सब लोग जुड़ रहे हैं और हमारी संस्था जो है समझिए पूरे इंडिया में काफी लोग हैं इसके समझिए लाखों की तादाद में मेंबर हैं तो वो सबको फायदा हो रहा है एक आदमी को फायदा होता है तो वो दूसरे को लेके आता है तीसरे को लेके आता है और परिवार पूरे साल में किस तरह के कार्यक्रम करती है और भी वेलफेयर के जो भी है स्कूल का ब्लड कैंप का स्कूल में बच्चों को जो है सो वो पुस्तक वगैरह वितरण का या कोई भी ऐसे गरीब लोग हैं जिनको कोई भी जरूरत मदद की जरूरत होती है तो उनको मदद पहुंचाने में जहाँ तक हो सकता है हमारी रामजान की परिवार मदद करता है कि कोई व्यक्ति आज इस कार्यक्रम में नहीं आ सका हो और फिर उनको महाराज जी का आशीर्वाद देना हो तो फिर वो कहाँ पर वो कर सकते हैं महाराज जी कानपुर रहते हैं और बालाजी भी आते हैं महाराज जी तो वो जिसको जैसे सुविधा हो और सब जगह इनके कार्यक्रम होते रहते हैं तो जहाँ पे उनको सुविधा हो पता कर करके वो जा सकते हैं मिलने अंत में आप सूरत शहर के जनों को क्या संदेश देना चाहेंगे? सूरत शहर के हम लोग हम लोग को जो है सो मुझको खुद को जुड़े जो है सो महाराज जी से जुड़े तेईस साल हो गया और तेईस साल से मैं खुद अपने पे बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ और उसके अलावा जितने भी लोग जुड़े हैं सबको बहुत फ़ायदा हो रहा है और लोग बुला बुलाते नहीं हम लोग किसी को लोग खुद ही आते हैं वो जिनको फ़ायदा होता है वो चार लोगों को और बोलते हैं वो लोग खुद चल के आते हैं और आजकल दुखी लोग सारे हैं और शाम को हमारे यहाँ जो है सो भजन संध्या है आज तो आपको लोकल सिंगर मुकेश दादीच है और अयोध्या से सिंगर आए हुए हैं पंकज निगम और दिल्ली से शीतल पांडे जी आए तो उनका भजन की गंगा बहेगी और महाप्रसाद है तो सब लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग आकर के इस कार्यक्रम में अपनी हाजिरी लगाएं और इसका लाभ उठाएं आ कार्यक्रमों हेतु लोगों ने बालाजी महाराज અને ગુરુજી મહારાજ સાથે જોડવાનો અને તેમના દર્શનનો લાભ લેવાનો હતો તુલસી શર્મા સાથે રાષ્ટ્રીય સમાચાર સુરત